फाइनली हमारा छत जो है प्लास्टर होकर के रेडी हो गया है। आप लोग देख सकते हैं, इधर देखिए झाड़ू लग रहा है, उधर मिस्त्री झाड़ू भी लगा रहा है। और अब जो है ये दीवार है प्लास्टर करेंगे। मसाला भी नीचे से इकट्ठा हो रहा है, नीचे कुछ मसाला गिरा हुआ है, लेबर भाई मसाला उठा रहा है उधर से। देख सकते हैं एक भी दीवार अभी हुआ नहीं है, चारों दीवार अभी बाकी है प्लास्टर करने के लिए। ये दीवार प्लास्टर करना है, बस ये झाड़ू लगता है, उसके बाद में घोल लगाएंगे सीमेंट का, उसके बाद प्लास्टर चालू कर देंगे, उसको छपाई स्टार्ट कर देंगे दीवार पे। तराई भी नहीं करना पड़ेगा, तराई बिल्कुल तराई हो चुका है सब दीवार, पानी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है।